ये हाल है टाटा का। ये गाड़ी सिर्फ 6 महीने पुरानी है। ये है हैरियर XT और इसमें से आवाज़ आ रही है। अगर ये गाड़ी 6 महीने में बच गई है तो बहुत ही घटिया क्वालिटी है टाटा की। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसकी बड़ी वीडियो भी मैं पोस्ट कर रहा हूँ और इसका सोल्यूशन कुछ होता है टाटा की तरफ से तो वो भी मैं डालता हूँ।